राजधानी दिल्ली में यमुना नदी का जलस्तर एक बार फिर से खतरे के निशान की ओर बढ़ रहा है। वर्तमान की बात करें तो अभी पानी का लेवल 204.14 मीटर है, जबकि जो वार्निंग लेवल है वो 204.5 मीटर बताया गया है। वहीं अगर हम बात करें डेंजर लेवल की यानी खतरे के निशान की तो वो 205.33 मीटर बताया गया है। और अब तक का हाईएस्ट फ्लड लेवल अगर यमुना के पानी की बात करें तो 208.66 मीटर बताया गया है। आपको बता दें कि लगभग 2 साल पहले राजधानी दिल्ली में बाढ़ के चलते कई इलाकों में जलभराव हुआ था और लोगों को खासा परेशानी का सामना करना पड़ा था। इस बात के चलते न केवल राजधानी दिल्ली बल्कि देश भर में राजनीति भी खूब हुई थी और तत्कालीन आम आदमी पार्टी की सरकार पर कई तरीके के आरोप भी लगाए गए थे।